नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल आयुर्वेदा एक्सपर्ट पर। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं वासा, जिसे अड़ूसा भी कहते हैं, इसकी पत्ती से बनने वाले काढ़े के बारे में। दोस्तों, आज हर जगह कोरोना वायरस से बचाव में विश्व में सभी प्रयास किए जा रहे हैं और उसी का एक महत्वपूर्ण लक्षण है खांसी या कफ का होना। अड़ूसा का पौधा कोरोना संक्रमित मरीजों के लिए रामबाण औषधि साबित हो सकता है। यह कफ को पतला कर आसानी से बाहर निकालता है। खांसी का जो निरंतर वेग आता रहता है वह भी कम करता है। यह श्वास नलिकाओं को प्रसार मतलब डायलेट कर दम का फूलना भी कम करता है। बात करते हैं वासा क्या है। वासा एक औषधि पौधा है जिसका लैटिन नेम है एडेटोडा वासिका। यह कफ पित्त का शमन करता है। वासा के बारे में कहा गया है कि जब तक इस संसार में वासा विद्यमान है तब तक कास, क्षय और रक्त पित्त के रोगियों को डरने की आवश्यकता नहीं है। वासा शरीर की कमजोरी भी दूर करता है। यह शरीर को पुष्ट करने वाली अग्नि को बढ़ाता है, जिससे शरीर की कमजोरी ठीक होती है। वासा की पत्ती के पाउडर का धुआं भी लिया जाता है, जिससे खांसी और सांस के वेग कम होते हैं। दोस्तों, आज इसी वासा की पत्तियों का काढ़ा हम बनाने वाले हैं, जो कोरोना महामारी में बहुत ही उपयोगी साबित हो सकता है। इसे बनाना भी बहुत ही आसान है। काढ़ा बनाने के लिए हमें चाहिए 5 वासा के पत्ते, अदरक, तुलसी पत्ते और काली मिर्च। वासा के पत्ते लंबे और भाले के समान होते हैं, जिसमें वैसेसिन नामक कड़वा एल्कलॉइड पाया जाता है। यही इसका कार्यकारी तत्व भी होता है। अदरक, तुलसी पत्ते और काली मिर्च उष्ण होते हैं और कफ खांसी पर अच्छा कार्य करते हैं। इन्हें डालने से वासा और अधिक अच्छा कार्य करती है। दोस्तों, वासा के पत्तों को काटकर पत्थर या मूसल से कूटकर चटनी जैसा बना लें। अदरक का छोटा टुकड़ा कद्दूकस कर लें। काली मिर्च का 1/4 चम्मच पाउडर और 5 तुलसी के पत्ते तोड़ लें। काढ़ा बनाने के लिए सबसे पहले एक पैन में 2 ग्लास पानी डालें और गैस ऑन करें। फिर वासा पत्ती, अदरक, तुलसी के पत्ते और काली मिर्च डाल दें। एक उबाली आने पर गैस स्लो कर दें। बीच बीच में चम्मच से चलाते जाएं। स्लो गैस पर ही पानी 1/4 होने तक पकाएं। वासा की पत्तियों को सुखाकर चूर्ण बनाकर शहद के साथ सेवन करने से भी लाभ होता है। आप चाहें तो वासा की पत्तियों का चूर्ण का प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन काढ़ा ज़्यादा फायदेमंद होता है। जब आपका पानी 1/4 बचे तो गैस बंद कर दें और काढ़े को छान लें। दोस्तों, यह काढ़ा बहुत कड़वा होता है। अगर आपको ज़रूरत लगे तो गुड़ डालकर ले सकते हैं। इस काढ़े को गरम गरम ही चाय की तरह पिएं। नॉर्मली सुबह 1 बार लें। कोरोना के मरीज इसे 3 बार ले सकते हैं, लेकिन ध्यान रखें हर बार ताज़ा काढ़ा ही पिएं। फ्रिज में रखा हुआ काढ़ा या सुबह का बना हुआ काढ़ा शाम को न लें, क्योंकि दोबारा से गर्म किया हुआ काढ़ा विष के समान हो जाता है। इसलिए इस बात का ध्यान रखें। दोस्तों, यह थी पूरी जानकारी अड़ूसा के काढ़े के बारे में। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन ज़रूर दबाएं, जिससे हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप ही को मिले। दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।